मेरा चैनल का नाम है ए टू एवरीथिंग। यहाँ ज़रूरी नहीं है कि मैं एक ही टॉपिक पे हमेशा वीडियो छोड़ूंगा या डालूंगा। तो बात ऐसा है, कभी कभी क्या होता है, ये जो चलती हुई ज़िंदगी में कभी आप स्कूटी चला रहे हो, कभी आप बाइक चला रहे हो, कभी आप कुछ जो हम लोग जानते हैं नॉर्मली कॉमन थिंग, जैसे कोई भी चीज़ पे बात कर लेते हैं। जैसे आज हम बात कर लेंगे स्कूटी के ऊपर, महिंद्रा रोडियो RZ, महिंद्रा ड्यूरो DZ, ड्यूरो, फ्लाइट, काइन। तो सभी गाड़ी में से एक गाड़ी का आज बात करेंगे, जिसमें से बात करेंगे महिंद्रा रोडियो के ऊपर। ये रोडियो RZ दोनों लगभग सेम है मॉडल। तो इस बारे में बात करेंगे, जो कि इसमें समस्या है। एक छोटा सा समस्या को लोग बहुत बड़ा समस्या मान लेते हैं, जब तक वो नहीं पकड़ पाते हैं कि समस्या क्या है। तो हम बताते हैं आपको। ये देख लीजिए, ये गाड़ी है महिंद्रा रोडियो RZ। तो कभी कभी क्या होता है, गाड़ी हम चला रहे होते हैं तो नॉर्मली क्या होता है, कभी कभी गाड़ी में जैसे स्टैंड के वहाँ पे बात करेंगे इस पे कि जो कभी भी गाड़ी में कोई समस्या आता है तो नॉर्मली मैकेनिक के पास लेके जाते हैं हम लोग, या सर्विस सेंटर लेके जाते हैं। सर्विस सेंटर अगर दूर है तो कोशिश करते हैं कि चलो नज़दीक में हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो नज़दीक में हम लोग कर लेते हैं इस चीज़ को। तो हम लोग जाके जब दिखाते हैं लोकल गैरेज में, तो वो लोग बताते हैं ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। तो थोड़ा समझने में मुश्किल हो जाता है उन लोगों को, क्योंकि वो रेगुलर इसी गाड़ी का काम नहीं करते हैं। ये गलती उन लोगों की नहीं है। तो हम इस बारे में बात करेंगे। तो इस पे बात कर लेते हैं हम थोड़ा सा। जैसे गाड़ी चलाने के टाइम, जैसे हम लोग गाड़ी स्टैंड करके गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो कोई भी साउंड नहीं होता है, गाड़ी नॉर्मली चलता है। हम इसी गाड़ी के बारे में बात कर रहे हैं, जो गाड़ी आप अभी देख रहे हैं सामने, इसी गाड़ी के बारे में। तो नॉर्मली हम अगर स्टैंड में लगा के गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो किसी भी तरह का साउंड नहीं आता है। क्यों? क्योंकि गाड़ी मेन स्टैंड पे है। इसमें प्रॉब्लम कहीं और से आ रहा था, तो ये पकड़ नहीं पा रहे थे लोग। तो हम लोग नॉर्मली एक चीज़ पे पहले फॉलो करेंगे, जो कि आप ये देख रहे होंगे। ये है मेन स्टैंड, गाड़ी में मेन स्टैंड पे है। तो कभी कभी हम लोग इस चीज़ को फॉलो नहीं करते। देखिए यहाँ पे एक रबर लगा हुआ है ना। इस रबर को हम देखेंगे, ये रबर जो है ये होता है, जाके जब हम लोग मेन स्टैंड को उठा देते हैं ऊपर की तरफ, तो जाके इसमें टच होता है इंजन में। ठीक है, इंजन में टच होता है। टच होने के कारण वो जब गाड़ी चलने लगता है, हम लोग जब चला रहे होते हैं, तो गाड़ी में एक वाइब्रेशन सा होता है, घर करके एक साउंड आता है, जैसे लगता है इंजन में कोई प्रॉब्लम आ गया है या कुछ और प्रॉब्लम आ गया है। तो लोग बोलते हैं इसका कैम चेंज कर देना पड़ेगा, रॉकर चेंज कर देना पड़ेगा। इस कारण की वजह से लोग परेशान हो जाते हैं, और जब प्रॉब्लम समझ में आ जाता है तो हम लोग अगर उस रबर को चेंज कर दें वो नॉर्मली, तो समस्या मिट जाएगा। जैसे कि रबर का दाम 14-15 रुपया है, तो रबर चेंज कर देंगे तो वो समस्या मिट जाएगा। तो आज हम एक ही टॉपिक पे बात करेंगे। ये सबसे बड़ा टॉपिक है रोडियो गाड़ी के बारे में। ठीक है, तो आशा करते हैं ये बताया हुआ चीज़ आपको अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगे, अगर आप इस पे और भी कुछ चाहते हैं जानने के लिए, तो आपको बताना पड़ेगा कमेंट में लिख के, और हम ऐसे ही बताते रहेंगे। और कहीं भी कोई समस्या हो गाड़ी में, कहीं भी कोई प्रॉब्लम हो, आप हमें फ़ोन कर सकते हैं हमारे दिए गए नंबर पे। ठीक है ना। तो इसी के साथ इस वीडियो का ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, 5 मिनट के अंदर में इसको ख़त्म करते हैं। तो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आगे आपकी मर्ज़ी। थैंक यू।